बिल्ली और बंदर एक पेड़ के नीचे दो बिल्लियां बैठी थीं। उन्हें रोटी का एक टुकड़ा मिला, लेकिन वे उसे आपस में बांटने को लेकर झगड़ने लगीं। दोनों कहने लगीं, मैं ज्यादा लूंगी, तू कम ले। पास ही एक चालाक बंदर बैठा सब देख रहा था। वह बोला, मैं तुम्हारा न्याय करूंगा। बंदर ने रोटी के टुकड़े को दो हिस्सों में बांटा, लेकिन जानबूझकर एक हिस्सा बड़ा और एक छोटा किया। फिर उसने कहा, ये बराबर नहीं है, और बड़े हिस्से से थोड़ा खा लिया। ऐसा करते करते उसने पूरी रोटी खा ली और बिल्लियों के हाथ कुछ नहीं आया। नीति: अगर आप आपस में लड़ते रहेंगे तो तीसरा फायदा उठा लेगा।